ब्रिटेन में अमेरिकी एक्सेल बुली नस्ल के कुत्ते पर पीएम ऋषि सुनक ने लगाया बैन। इंग्लैंड में शख्स की मौत के बाद सुनक ने लिया ये प्रतिबंध लगाने का फैसला। पीएम सुनक ने तत्काल कार्य करने का दिया आदेश। जानिए इस अमेरिकी नस्ल के खतरनाक कुत्ते से जुड़ी जानकारी। ब्रिटेन के बर्मिंघम में अमेरिकन बुली डॉग नस्ल के कुत्ते ने एक 11 साल की लड़की को काट लिया। वहीं लड़की को बचाने गए 2 शख्स पर भी उसने हमला कर दिया। घायल अवस्था में उनका अस्पताल ले जाया गया, जहां इलाज चल रहा है। इसके बाद से ब्रिटेन में लगातार इस कुत्ते को बैन करने की मांग उठ रही थी। तभी इस नस्ल के कुत्ते के काटने से एक शख्स की मौत हो गई, जिसके बाद आपात बैठक में प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने इस कुत्ते पर बैन लगाने का बड़ा फैसला लिया है। आइए जानते हैं इस अमेरिकन नस्ल के खतरनाक कुत्ते के बारे में। अमेरिकन बुली डॉग के हमले में गुरुवार को वॉल्सॉल में एक व्यक्ति की मौत हो गई और शनिवार को बर्मिंघम के बोर्डेस्ले ग्रीन में भी 11 वर्षीय एक लड़की अमेरिकन बुली डॉग के हमले की शिकार हुई। एक हफ्ते में लगातार 2 हमले के बाद प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने इस नस्ल के कुत्ते पर बैन लगाने का फैसला किया है। प्रधानमंत्री ने कहा कि कुत्तों को इंग्लैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड में लागू होने वाले कानून के तहत साल के अंत तक प्रतिबंधित कर दिया जाएगा। हालांकि इस नस्ल के कुत्तों के मालिक इस बात पर जोर देते हैं कि आपने डरावने रूप और बनावट के बावजूद कुत्ते प्यारे घरेलू पालतू जानवर हैं। अपनी शक्तिशाली बनावट के बावजूद इन कुत्तों का व्यवहार काफी सौम्य और मैत्रीपूर्ण होता है, लेकिन ये अपनी आक्रामकता की विशेषता के लिए जाना जाता है। बताया जाता है कि इस नस्ल के कुत्ते की उत्पत्ति अमेरिका में 1980 के दशक के अंत में हुई थी। अमेरिकी पिटबुल टेरियर्स और अमेरिकी स्टेफोर्डशायर टेरियर्स को क्रॉस ब्रीड कराने के बाद यह कुत्ता पैदा हुआ। हालांकि इसे और अधिक मांसल कुत्ता बनाने के लिए अन्य नस्लों के क्रॉस ब्रीडिंग कराई गई। इस नस्ल के कुत्ते की 4 प्रकार है: स्टैंडर्ड, पॉकेट, क्लासिक और एक्सेल। अमेरिकन बुली एक्सेल का वजन 9 स्टोन यानी 60 किलोग्राम से अधिक हो सकता है। ये एक वयस्क आदमी को मात देने की काबिलियत रखता है। मालूम हो कि अमेरिकी बैल डॉग को अमेरिका में एक विशिष्ट नस्ल माना जाता है, लेकिन कैनेल क्लब जैसे मुख्य ब्रिटिश कुत्ता संघों द्वारा इसे मान्यता नहीं दी गई है। पब्लिक हेल्थ जर्नल में प्रकाशित एक अध्ययन से पता चला है कि पिछले साल अमेरिकी बुली डॉग के हमले से होने वाली मौतों में अचानक 10 की वृद्धि हुई। प्रेस रिपोर्ट से मिली डेटा के अनुसार साल 2021 में 14 मौतें हुई थी। The American XL Bully Dog is a danger to our communities, particularly our children. I share the nation's horror at the recent videos we've all seen. Yesterday we saw another suspected XL Bully Dog attack, which has tragically led to a fatality. It's clear this is not about a handful of badly trained dogs. It's a pattern of behaviour and it cannot go on. While owners already have a responsibility to keep their dogs under control, I want to reassure people that we are urgently working on ways to stop these attacks and protect the public. Today I have tasked ministers to bring together police and experts to firstly define the breed of dog behind these attacks with a view to then outlawing it. It is not currently a breed defined in law, so this vital first step must happen fast. We will then ban the breed under the Dangerous Dogs Act, and new laws will be in place by the end of the year. These dogs are dangerous. I want to reassure the public that we will take all necessary steps to keep people safe.